Y29 8/128 इसकी ओपनिंग होते हुए। काट दो उसे। हाँ बस ये ओपनिंग होते हुए इसे निकाल के बस पीछे से दिखाइए कैसा दिख रहा है ये। जिप से ही कर ले अच्छा था। जिप भी निकाल रहा है। हाथ से कर ही क्यों रहा है? पीछे से बस ऐसे दिखाओ बैक। देख सकते हैं दोस्तों कैसा लग रहा है मैडम? अच्छा लग रहा है? कैसा लग रहा है जी? एकदम मस्त। चलो थैंक यू।